अगर आपको भी पनीर बोरिंग लगता है तो ट्राई दिस मसालेदार पनीर कीमा। सच बता रही हूँ, इसे खा के आप क्रेजी हो जाओगे। तो सबसे पहले इसका स्टोन ग्राउंडेड मसाला बनाएंगे। जिंजर गार्लिक, ग्रीन चिलीज, टमाटर और धनिया को क्रश करके इसी में कुछ बेसिक मसाले और बेसन डाल के भी हल्का से क्रश करके एक दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। मीनवाइल पनीर को चॉप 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 करके इसका बना लेंगे कीमा। ऑयल गर्म करके बटर, खड़े गरम मसाले, प्याज, टमाटर और नमक डालकर 2-3 मिनट इसे कुक करने के बाद बीच में जगह बना के बनाया हुआ मसाला डालेंगे। अच्छे से मसालों को भून के इसमें डालेंगे दूध और 2-3 मिनट और कुक कर लेंगे जब तक इसका ऑयल रिलीज ना हो जाए। अब बस बनाया हुआ पनीर का कीमा डाल देंगे और ऊपर से डालेंगे धनिया। अच्छे से इसे मिक्स करके लास्ट में अनियन स्लाइसेस डाल के पाव के साथ इस मजेदार कीमे को सर्व करेंगे और बस फिर क्या मजे से खाएंगे और मस्त रहेंगे। बाय बाय।